अपनी उंगलियों को आपस में कसकर फंसाएं और नीचे की ओर मोड़ें। फिर अपनी हथेलियों के पिछले किनारे को एक साथ दबाएं। इसके बाद हथेली के निचले हिस्से को इस तरह रखें कि दोनों के बीच का गैप पूरी तरह बंद हो जाए और अपने अंगूठों को एक साथ दबाएं। उनके बीच एक छोटा सा छेद छोड़ दें। उन्हें नीचे की ओर मोड़ें। फिर अपने होठों को सिकोड़ें और अपने ऊपरी होंठ को अंगूठे के जोड़ पर दबाएं। एक गहरी आह की तरह सांस छोड़ें। हवा को हथेली में नीचे की ओर ले जाएं और फिर उसी छेद से बाहर निकाल दें। अगर पहली बार में यह काम नहीं करता है तो अपनी उंगलियों, मुंह के कोण और सांस की गति को तब तक समायोजित करें जब तक आपको अपने हाथों से चिड़िया की सीटी जैसी आवाज सुनाई न दे।